हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। टेकमेट एमजे में आपका फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, देखते हैं आज का कॉन्टेस्ट क्या है। कुछ टाइम डेली। तो दोस्तों, आज का प्राइस है गोदरेज एयर कंडीशनर। तो चलिए इसके आंसर देखते हैं। तो इसका है ए, इसका है डी, और इसका है सी, और इसका है डी, और इसका भी सी। तो दोस्तों, इसका लेंगे हम स्क्रीनशॉट और ट्विटर पे हैशटैग कुछ टाइम मॉर्निंग्स विद अमेजोन के साथ ट्वीट करेंगे तो हमारी एंट्री हो जाएगी पूरी। तो आज के कॉन्टेस्ट के लिए गुड लक। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि डेली कॉन्टेस्ट के आंसर आपको मिल जाएं। धन्यवाद।